आज मेरी शॉप पर डिस्कवर 100 एम आई है और इसके इंजन के अंदर साउंड प्रॉब्लम है। इसके इंजन से बहुत ज़्यादा गंदी आवाज़ आ रही है, खटर पटर की आवाज़ आ रही है। दोस्तों आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें, आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ इस चीज़ की इसके अंदर से खड़खड़ की आवाज़ आ रही है, क्यों इतना ज़्यादा इसका इंजन आवाज़ कर रहा है। आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आप लोग आवाज़ सुन लीजिए। अभी आपने सुना इसके इंजन से कितनी बुरी आवाज़ आ रही है। चलिए आवाज़ है किस चीज़ की हम आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं। चलिए इसका सबसे पहले हम इसका हेड कवर खोल लेते हैं और हेड कवर खोलने के बाद आप लोगों को हम दिखाते हैं। देखिए हमारा हेड कवर खुल गया है और आप लोगों को दिखाने वाला हूँ प्रॉब्लम क्या है। देखिए हमारी टाइमिंग चेन कितनी ज़्यादा ढीली हो चुकी है, हमको यही प्रॉब्लम लग रही है। चलिए हम सबसे पहले इसका चेन एडजस्टर चेक कर लेते हैं, कहीं ये तो ख़राब नहीं है, इस वजह से कहीं हमारी टाइमिंग चेन तो ढीली नहीं है। देखिए चेन एडजस्टर खोल लिया है हमने और इसके अंदर जुगाड़ किया हुआ है। ऐसा लगता है कि हमारा चेन एडजस्टर सही है और हमारी टाइमिंग चेन ख़राब है, क्योंकि टाइमिंग चेन के अंदर पहले से ही जुगाड़ कर रखा है ताकि हमारी टाइमिंग चेन टाइट हो जाए, टाइट रहे। मगर वो जुगाड़ पूरा जो था हो चुका है। अब चेन जो हमारी है बिल्कुल पूरी ढीली हो चुकी है, उसके अंदर टाइट होने की अब जगह नहीं रही है, इसलिए हमको टाइमिंग चेन चेंज करना पड़ेगी। चलिए तेजी के साथ हम इसका क्लच कवर खोल लेते हैं और हमारा क्लच कवर खुल चुका है। दोस्तों तेजी के साथ हमारे 8 नंबर के बोल्ट लगे हुए हैं क्लच हाउसिंग के, इनको खोल लेते हैं तेजी के साथ। फिर इसके अंदर वाला नट खोलेंगे पुलर लगाकर। देखिए हमने पुलर लगा लिया है 6 खांचे वाला और इसका गोटी वाला भी नट वाला पुलर लगा लिया है और इस बोल्ट की उल्टी चूड़ी है। देखिए उल्टा हमको खोलना है और हमारा ये बोल्ट ढीला हो चुका है। देखिए हमारा नट खुल चुका है उल्टी चूड़ी वाला। देखिए तेजी के साथ हाथ से भी खोल लेते हैं, फिर बाहर निकालेंगे। देखिए हमारा क्लच हाउसिंग खुल चुका है और हम टाइमिंग चेन तेज़ी के साथ इसकी निकालेंगे और आप लोगों को दिखाते हैं टाइमिंग चेन किस तरह से डालेंगे और किस तरह से टाइमिंग मिलाएंगे। चलिए हम इसका प्लग खोल लेते हैं। प्लग खोलने के बाद इसका ये कवर बाहर निकाल लिया है हमने ताकि हमारी टाइमिंग चेन बाहर निकल जाए। यहाँ पर कैंची प्लग लगा लेते हैं और 6 नंबर की एलेंकी का ये बोल्ट खोल लेते हैं। कुछ इस तरह से बोल्ट खोलना है, इसकी सीधी चूड़ी होती है। हमारा ये बोल्ट खुल चुका है, ये देखिए। ये देखिए हमारा ये टाइमिंग चेन इस पॉकेट है, इस पॉकेट बिल्कुल ठीक है, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। चलिए टाइमिंग चेन को हम नीचे की तरफ निकाल लेते हैं। कुछ इस तरह से हमको टाइमिंग चेन नीचे की तरफ निकालना है। ये देखिए दोस्तों हमारी टाइमिंग चेन गाड़ी से बाहर हो चुकी है और हमारी टाइमिंग चेन बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। इसकी कड़ियाँ बहुत ज़्यादा ढीली पड़ गई है, चेन लंबी हो गई है। चलिए न्यू चेन तेज़ी के साथ फिट कर लेते हैं। ये देखिए हमने टाइमिंग चेन न्यू टाइमिंग चेन हमने ऊपर की तरफ से डाल ली है और नीचे की तरफ हमारी निकल चुकी है। हम इसकी क्रेन के अंदर गरारी के अंदर नीचे के हिस्सा टाइमिंग चेन का फिट कर देते हैं। कुछ इस तरह से हमको टाइमिंग चेन नीचे के हिस्से में फिट कर लेनी है। और देखिए देखिए दोस्तों फिट करने के बाद अब हमको मैग्नेट सेट से क्रेन का टाइमिंग मिलाना है। ये देखिए हमने यहाँ पर टाइमिंग मिला लिया है, आप ही देख रहे हैं चैम्बर का खांचे वाला निशान और वो निशान आमने सामने है। और यहाँ देखिए हमने प्लग की मदद से भी हमने वहाँ पर पेचकस की मदद से देख लिया है हेड के अंदर हमारा पिस्टन ऊपर है या नहीं है। चलिए दोस्तों हम यहाँ हमारा मैग्नेट से टाइमिंग मिल चुका है और हमारी केम शाफ्ट आप ये देख रहे हैं, केम शाफ्ट भी यहाँ से फ्री होना चाहिए। यहाँ भी टाइमिंग हमारा ठीक रहना चाहिए और कुछ इस तरह से टाइमिंग चैन इस पैकेट को सेट करना है, टाइमिंग चैन के अंदर फिट करना है। आप लोग देख लीजिए कुछ इस तरह से हमको ये फिट करना है केम शाफ्ट के अंदर इस पॉकेट और कुछ इस तरह से टाइमिंग मिलाना है। आप लोग ध्यान से देखें। ये देखिए मैंने केम शाफ्ट के अंदर इस पॉकेट को फिट कर लिया है, टाइमिंग सही से मिला लिया है। आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से टाइमिंग मिलाना है। आप लोगों को ये दोनों निशान बिल्कुल बराबर रहना चाहिए और किट्टी का निशान ऊपर रहना चाहिए। केम शाफ्ट आपको फ्री रखनी है, मैग्नेट से टाइमिंग मिलाना है और हमारा टाइमिंग बिल्कुल मिल चुका है बढ़िया तरीके से। हम इसका एलेंकी का बोल्ट लगाकर और बोल्ट को पुलर वहाँ पर फंसा कर रोक कर और बढ़िया तरीके से टाइट कर लिया है। आप देख लीजिए हमारी टाइमिंग चैन फिट हो चुकी है। अब हम इसका चैन एडजस्टर लगा लेते हैं। पहले यहाँ से हमको चैन एडजस्टर को टाइट कर लेना है और फिर हेड के अंदर वहाँ पर फिट कर लेना है। देखिए दोनों बोल्ट हम तेज़ी से इसके चैन एडजस्टर के टाइट कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारी टाइमिंग चैन और टाइमिंग सही से मिल चुका है। अब हमारी क्लच सेट फिट करने की बारी आती है। हम सारा सामान तेज़ी के साथ फिट कर देंगे और फिर आप लोगों को कंप्लीट करके दिखाने वाले हैं। देखिए दोस्तों हमारी गाड़ी बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है और आप लोगों को गाड़ी को स्टार्ट करके साउंड सुना रहा हूँ। आप देख लीजिए कितना ज़्यादा फ़र्क हो चुका है पहले की आवाज़ में और अब की आवाज़ में। पहले बहुत ही ज़्यादा गंदी आवाज़ आ रही थी, खटर पटर की टाइमिंग चेन की आवाज़ थी
और अब आवाज़ बिल्कुल स्लो हो चुकी है। दोस्तों इस बाइक के अंदर प्रॉब्लम टाइमिंग चेन की थी। इसकी टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी, ढीली हो चुकी थी, इसीलिए इसके इंजन से खटर खटर की आवाज़ आ रही थी। बाकी सारे पार्ट्स इसके ठीक थे, कोई दिक्कत नहीं थी, सिर्फ टाइमिंग चेन की दिक्कत थी। दोस्तों आप लोगों को हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप लोग चाहते हैं आप लोगों को हर रोज नई से नई नॉलेज मिलती रहे, नया से नया वीडियो देखने को मिलता रहे, तो आप हमारे चैनल काजी ऑटो सर्विस को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिल सके। चलिए अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय